हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग गैलेक्सी A55 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक सैमसंग गैलेक्सी A55 5G फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, मतलब आपके इस फ़ोन में जो साउंड नहीं आ रहा है, आप लोग जो है यहाँ पर से वीडियोस वगैरह प्ले कर रहे हो गाइस, उसका भी साउंड नहीं आ रहा है। हालांकि आप लोगों ने फुल साउंड किया हुआ है फिर भी साउंड नहीं आ रहा है। कॉल आ रहा है, कॉल पे भी आपका साउंड नहीं आ रहा है गाइस। आपका जो ये लाउड स्पीकर है वो ख़राब हो चुका है, लेकिन ख़राब नहीं होता है गाइस, क्योंकि यहाँ पर एक सेटिंग्स भी होता है, उसको बंद कर देने से भी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो कैसे आप लोग इस साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए, और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर हियरिंग एनहेंसमेंट्स का ऑप्शन मिलेगा, तो हियरिंग एनहेंसमेंट्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा म्यूट ऑल साउंड्स का, देख सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं टर्न ऑफ ऑल साउंड ऑन योर फ़ोन इंक्लूडिंग कॉल्स अलर्ट्स मीडिया। मतलब जो भी साउंड होगा, कॉल का हो, अलार्म का हो या मीडिया का हो, मूवीज़ वगैरह का हो, सबका साउंड जो बंद हो जाएगा। तो इस स्विच को आपको ऑफ़ करना है। ऑफ़ करने के लिए स्विच पे क्लिक करेंगे तो ये ऑफ़ हो जाएगा, और ऑफ़ होती है आपका जो साउंड प्रॉब्लम था गाइस वो भी सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने सैमसंग गैलेक्सी A55 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।